Good morning, friends. Today again we are here to discuss with you a new topic, that is formation of PN junction diode in the same semiconductor series on our YouTube channel. Same time, PN junction diode. So we have taken a P silicon wafer. This is P silicon wafer. Which is added with pentavalent impurities like phosphorus, few pentavalent impurity is added, so a metallurgical junction is formed between p-type. देखिए ये पूरा एक wafer p था, उसमें एक segment में हमने impurity add की, तो ये बन गया हमारे पास n-type. This is your n-type and this is your p-type. तो बीच में यहाँ पर एक junction form हुआ है, that is a metallurgical junction is formed between p and n-type. Now after this, what is gonna happen here? As p is rich in holes and n is rich in electrons, so due to concentration difference, there is first process we called diffusion of what? Majority charge carriers. और बेटा majority carriers कौन है यहां पर? Majority carriers P में majority carriers हमारे पास है holes, और means हम लिख सकते हैं यहां पर holes diffusion. किधर होगा? इधर होगा. और n में इलेक्ट्रॉन्स है मेजोरिटी में, तो इलेक्ट्रॉन का डिफ्यूजन कहां पर होगा? इलेक्ट्रॉन्स का डिफ्यूजन इधर की तरफ होगा. मींस मेजोरिटी कैरियर्स इलेक्ट्रॉन्स विल मूव फ्रॉम n टू p रीजन एंड माइनर एंड मेजोरिटी कैरियर्स होल्स विल मूव फ्रॉम p रीजन टू n रीजन. सो एट द जंक्शन बाउंड्रीज व्हाट इज गोना हैपन? सो एज there is the depletion of some ions near the junction boundaries. हम यहाँ पर एक boundary layer दिखाएंगे इस तरीके से, ऐसे हम यहाँ पर ये दिखा रहे हैं. Let me forward first. ये negative होगा. क्यों negative होगा? अभी बताते हैं. ये positive होगा. क्यों positive होगा? अभी देखते हैं. Yes. तो यहां पर ये हमारे पास बना नेगेटिवली, एक लेयर डिप्लीट हुई नेगेटिव आयंस की, एक लेयर डिप्लीट हुई पॉजिटिव आयंस की. तो देखिएगा बेटा पी टाइप में जो होल्स होते हैं वो इलेक्ट्रॉन डेफिशिएंट होते हैं और वहां पर बनता है नेगेटिव एक्सेप्टर आयन. अगर हम बात करें पी के अंदर तो बनता है नेगेटिव एक्सेप्टर आयन. ये हमने पहले भी किया था, इसको हम ऐसे लिख लेते हैं नेगेटिव एक्सेप्टर आयन. और N की तरफ बनता है पॉजिटिव डोनर आयन. तो ये है हमारे पास नेगेटिव एक्सेप्टर आयन्स और ये हमारे पास है पॉजिटिव डोनर आयन्स. अभी ये N सेगमेंट के अंदर है, ये P सेगमेंट के अंदर है. ये आयन्स डिप्लीट होना शुरू कर देते हैं एट द जंक्शन बाउंड्रीज पर ये आयन्स इकट्ठा होना शुरू कर देते हैं. कब? व्हेन डिफ्यूजन टेक्स प्लेस. डिफ्यूजन में क्या होगा बेटा? डिफ्यूजन मींस मेजोरिटी कैरियर्स, मेजोरिटी मींस होल्स will move from p region to p to n, and electrons will move from n to p. That is the diffusion. And due to the movement of these carriers, there is a current called diffusion current come into existence. So यहाँ पर आएगा एक diffusion current. So first process आपको clear होगा. First process is when there is addition of n-type impurity
to p-type wafer, then diffusion of majority carriers takes place. This diffusion results into a movement of diffusion current, a setup of diffusion current inside the crystal, right? First process is this one. And the second one, if you talk about second one, formation of, as soon as this takes place, then it results into formation of depletion layer. This is the second process. बेटा जैसे जैसे ये होता जाएगा, यहाँ पर एक डिप्लीशन रीजन बनता जा रहा है, डिप्लीशन लेयर बनता जा रहा है, और जैसे जैसे ये डिप्लीशन लेयर बनता जा रहा है, यहाँ पर पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस की कंसंट्रेशन बढ़ती जा रही है. इस साइड पे नेगेटिव आयंस की कंसंट्रेशन बढ़ती जा रही है, ये नेगेटिव आयंस की कंसंट्रेशन बढ़ गई, इधर ये पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन बढ़ गई, राइट? ये पॉजिटिव आयंस की कंसंट्रेशन बढ़ गई, और as soon as it increases, there is a difference due to this particular charges. Positive एक तरफ है, negative एक तरफ है, तो concentration difference यहाँ पर भी आएगा. तो यहाँ पर एक electric field setup होता है, और वो electric field basically positive away from positive towards negative होता है. Positive descent पर, negative descent पर, तो positive से negative की तरफ एक electric field setup होता है, और हम ये कह सकते हैं एक potential barrier develop होता है. ठीक है, तो formation और depletion region के बाद हमारे पास third होगा हमारे पास potential barrier, formation of potential barrier. Now, as name indicates, barrier means ये जो movement of majority charge carriers हो रही है from their respective regions, उसको ये barrier रोकेगा, because यहाँ से holes जा रहे हैं, यहाँ से ये holes हैं, और यहाँ पर मान लीजिएगा ये electrons हैं, और ये यहाँ पर holes हैं, तो ये holes इस नेगेटिव की वजह से, इस पॉजिटिव की वजह से, भाई अभी तो होल्स यहां से इधर जा रहे थे और इलेक्ट्रॉन यहां से इधर आ रहे थे, तो ये होल्स इस पॉजिटिव एरिया की वजह से रिपल्शन फील करेगा, और ये इलेक्ट्रॉन इस नेगेटिव एरिया की वजह से रिपल्शन फील करेगा और मूवमेंट इनका रुक जाएगा. बट ड्यू टू दिस डेवलपमेंट ऑफ पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्ज और पोटेंशियल ग्रेडियंट, व्हाट इज गोना हैपन हियर, द फ्यू ऑफ the electrons present in few of the electrons present in p type and few of the holes present in n type will start drifting towards their respective regions. What I am saying actually holes will start moving few holes will start moving from N region to P region. P ही तो उसका अपना इलाका है, P में चला जाएगा वो, कुछ जो बचा होगा N के अंदर वो P की तरफ भागने की कोशिश करेगा, और few electrons जो already P type में present हैं, few electrons means minority carriers, वो हमारे P से N region में जाने लगेंगे, पीछे रीजन में जाने लगेंगे, और ये हमारे पास माइनॉरिटी कंसंट्रेशन जो है कैरियर्स का, वो मूव कर रहा है, माइनॉरिटी की वजह से ड्रिफ्ट करंट सेटअप होगा. माय डियर, यहां पर बनेगा हमारे पास सेटअप ऑफ ड्रिफ्ट करंट, मींस अनदर प्रोसेस इज कॉल्ड ड्रिफ्ट ऑफ चार्ज कैरियर्स व्हिच विल रिजल्ट इनटू ड्रिफ्ट करंट. यहां हमने डिफ्यूजन करंट पढ़ा था, डिफ्यूजन प्रोसेस पढ़ा था, यहां हम ड्रिफ्ट प्रोसेस पढ़ रहे हैं, और ड्रिफ्ट करंट हम यहां पर पढ़ेंगे. नाउ देयर आर टू टाइप्स ऑफ करंट इन द पर्टिकुलर सेगमेंट, वन इज डिफ्यूजन, अनदर इज ड्रिफ्ट. सो रेट ऑफ डिफ्यूजन एंड रेट ऑफ ड्रिफ्ट व्हेन बिकम्स इक्वल, धीरे धीरे क्या होगा, डिफ्यूजन घटता जा रहा है, ड्रिफ्ट बढ़ता जा रहा है, डिफ्यूजन घटता जा रहा है, ड्रिफ्ट बढ़ता जा रहा है, और एक स्टेज ऐसी आएगी जहां पर ये दोनों इक्वल हो जाएंगे, एंड एट दैट स्टेज
the flow of the charges, the movement of the charges from one segment to another segment across the depletion region will stop, and that is the stage of p-n junction formation. तब हम कहेंगे कि metallurgical junction p-n हमारे पास बन गया है. Means हम अभी हमने डायग्राम में भी अगर यही चीजें हम दिखाएंगे, होल्स इधर भाग रहे थे, ड्रिफ्ट कर रहे थे और डिफ्यूज कर रहे थे और इलेक्ट्रॉन इधर ड्रिफ्ट कर रहे थे. हम यहाँ पर उल्टा भी दिखा सकते हैं कि भैया हमारे पास जो होल्स हैं वो होल्स इधर जा रहे थे, होल्स होल्स अगर हम यहाँ पर लिखें तो होल्स इधर ड्रिफ्ट करेंगे, होल्स ये यहाँ पर ड्रिफ्ट करेंगे इधर की तरफ और इलेक्ट्रॉन्स ड्रिफ्ट करेंगे इधर की तरफ. देखिए बिल्कुल अपोजिट है, होल इधर डिफ्यूज कर रहे हैं तो इलेक्ट्रॉन उधर ड्रिफ्ट करेंगे, इधर इधर इलेक्ट्रॉन डिफ्यूज कर रहे हैं तो इधर होल्स क्या करेंगे, ड्रिफ्ट करेंगे. तो अल्टीमेटली एक ऐसा जंक्शन बनेगा जिसमें देयर इज नो नेट मूवमेंट ऑफ द चार्ज कैरियर्स एग्जिस्ट. सो तब हम कहेंगे मींस देयर आर फोर प्रोसेसेस, वन इज डिफ्यूजन, देन फॉर्मेशन ऑफ डिप्लीशन रीजन, देन एग्जिस्टेंस ऑफ बैरियर पोटेंशियल और बैरियर बैरियर पोटेंशियल रीजन हम बात कर सकते हैं, डिप्लीशन रीजन की बात कर सकते हैं और एक ड्रिफ्ट करंट हमारे पास बनेगा. तो माय डियर स्टूडेंट, ये आपके पास जो बना दिस इज कॉल्ड डिप्लीशन लेयर, दिस इज कॉल्ड डिप्लीशन लेयर. इसका एक पोटेंशियल होगा, इसका एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगा अपना. ठीक है, समझ गया, दैट्स इट. थैंक यू.